43, पेज नंबर 12.106, क्वेश्चन नंबर 43, पेज नंबर 12.106, Pinnacle Limited, just write a note na, important note karke na. In the absence of information, in the absence of information, the best method for valuation, in the absence of information, the best method for valuation is FIFO, and price is standard, and price is standard. Method of valuation आपका क्या रहेगा? Best, FIFO, और price आपका क्या रहेगा? Standard, right? अभी ऐसा क्यों करते हैं वो मैं आपको बाद में बताता हूँ, राइट? अभी इतना समझ लो, राइट? देखो जरा, व्हाट इज द एक्चुअल आउटपुट इन दिस क्वेश्चन 43? व्हाट इज द एक्चुअल प्रोडक्शन? 1700. इनपुट इज 100, लॉस इज, व्हाट इज द नॉर्मल लॉस? 15, राइट? तो बनाओ जरा ना, स्टैंडर्ड इनपुट for actual output, standard input for actual output, input loss and output, 100 kg, 15 kg, 85 kg. A and B should be in the ratio of, A and B, 40% of 2,800 kg, 60% of 1200 kg. My input is 100, my loss is 15, my output is 85. If my output is 1700, the input is required 2000, and it should be in the ratio of 40:60. Then actual input for actual output, A, B, actual input for actual output, A and B, what is the actually consumed is
ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस लेस क्लोजिंग स्टॉक। ओपनिंग स्टॉक 35 kg, परचेजेस 800, क्लोजिंग 5,830, 40 kg, 1,200 एंड क्लोजिंग इज 50,1190। इन द एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन मेथड इज फीफो। टोटली कंज्यूम्ड कितना हुआ है? 830 एंड 1190, राइट? 830 मीन्स 35 kg फ्रॉम ओपनिंग एंड 795 फ्रॉम दिस, 40 kg फ्रॉम ओपनिंग एंड 1150 फ्रॉम दिस। नाउ दिस का तो वी नो रेट बिकॉज द परचेज वैल्यू इज गिवन 3400 डिवाइडेड बाई 800, 4.25, 3000 डिवाइडेड बाई 1200, 2.5, बट दिस का वी डोंट नो द रेट, सो यू कैन वैल्यू एट द रेट ऑफ स्टैंडर्ड इंटू 4 और इंटू 3। स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, इनपुट इज 100, लॉस इज 15, आउटपुट इज 85। इफ द आउटपुट इज 85, इनपुट इज 100, इफ द आउटपुट इज 1700, इनपुट इज 2000। इनपुट किस रेशियो में होना चाहिए? 40:60। देन एक्चुअली कंज्यूम्ड कितना हुआ, राइट? ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक, या ओपनिंग स्टॉक प्लस परचेजेस माइनस क्लोजिंग स्टॉक। स्टेप नंबर वन, मटेरियल वेरिएंस बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन। राइट? What is your actual production is? ₹1700 kg. Standard input for actual output, material variance, actual production, standard actual केजी रेट अमाउंट, केजी रेट अमाउंट इनपुट ए, इनपुट बी, 800 केजी
1200 केजी, एक्चुअली कंज्यूम्ड 35 × 4, 795 × 4.25, 40 × 3, 1150 × 2.5. Rate is 4 and 3. I told you in the absence of information always use FIFO. Huh? No. You go according to the FIFO only. Right? Step number 1. Now you go. Step number 2. Material cost variance. क्या कॉस्ट हम लोगों ने सोचा था 6800, क्या कॉस्ट आ रहा है 6513.75, राइट? प्रॉफिट हो गया फ्रेंड्स, बोलो. 286.25 एंड दिस इज फेवरेबल. Now, who is responsible for this? Wait. Which one? This? Okay. All calculation is correct? 35,795, 40,1150. Yeah. Material. Usage variance, material rate variance, right? A, B, 800, 830, 1200, 1190, 4 and 3, right? A, B, 4 minus 4, 4 minus 4.25, 3 minus 3, 3 minus 2.5, into 35,795, 40 and 1150.
this plus this equal to this. Now clear? So in the absence of information, always FIFO, first in first out. Why this is and valuation standard why, that we will discuss later on. Okay? Material rate, material usage, material cost. Material sub-usage variance. Material mix variance. 2000, 2020, 6800 divided by 68 adverse, right? Bolo. Material mix A B 800 out of 2000 out of 2020 1200 out of 2000 out of 2020, right? 800 2000 2020 808 1200 2000 2020 1212 actual 830 and 1190, 4 and 3. Yeah. Material yield variance, input output 2000 1700 2020 1717 actual 1700 max to max, they can ask 6 variances in this, right? What is material cost, usage, rate, sub usage, mix and yield. And if there is a single material, then only cost and rate and usage. Follow, yes or no, friends?
क्या प्रॉपर। अब आप जरा आ जाइए, तीन क्वेश्चन मैं आपको देता हूँ, फटाफट फटाफट एक बार रिवाइज कर लो आप ना। क्वेश्चन 50 पेज नंबर 12.111, क्वेश्चन 50 पेज नंबर 12.111। है ना, उसके नीचे देखो लिखा है ना क्वेश्चन 210, 210 को कट करके वहां पे 50A लिख दो ना जरा, क्वेश्चन 50A, 210 की जगह आप लिख दीजिए 50A। तो आपको मुझे 50, 50A, 51 ये तीनों सॉल्व करके दिखाने हैं, राइट। 50, 50A एंड 51 खुद से ट्राई करो तो आपको कॉन्फिडेंस आएगा। हाँ फ्रेंड्स, सेम फॉर्मेट आपको अप्लाई करना है, 50, 50A। पहले क्वेश्चन 50 ट्राई करो, हाँ खुद से ट्राई करो। हाँ फ्रेंड्स, कोई भी मेरा कॉपी नहीं करेगा, मैं दूसरा कर रहा हूं। हाँ एवरी 70 केजी के लिए आपको क्या चाहिए इनपुट बोलो, 100 मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड, गौरी, ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन, राइट। इट मीन्स स्टैंडर्ड इनपुट, स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, राइट। इफ आउटपुट इज 70 kg, इनपुट इज 100, इफ इट इज 210, 210 इंटू 100 बाई 70 एंड दिस कम्स टू 3 lakhs। सेम फॉर्मेट आपको फॉलो करना है, राइट। स्टैंडर्ड इनपुट फॉर बोलो एक्चुअल आउटपुट, स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, 70 के लिए 100, 2 lakh, 10 के लिए 3 lakh। स्टैंडर्ड इनपुट फॉर एक्चुअल आउटपुट, राइट। दिस इज 3 lakh kg इनपुट, रेट पर kg 3 lakhs। एक्चुअल यूज्ड 2 lakh 80, राइट है फ्रेंड्स, एंड कॉस्ट 252। राइट है, गो वेरी सिस्टमेटिक, नो कंफ्यूजन। 70 kg के लिए 100 kg चाहिए, एवरी 70 के लिए 100 kg चाहिए, तो 2 lakh, 10 के लिए कितना चाहिए, 3 lakhs, राइट। दिस इज मटेरियल कॉस्ट वेरियंस, क्या कॉस्ट सोचा था 3 lakhs, क्या कॉस्ट आ रहा है 252।
48,000 फेवरेबल। मटेरियल यूसेज वेरियंस, मटेरियल रेट वेरियंस, यूसेज 3 लैक्स, 2,80,000 इंटू 1, 20,000 फेवरेबल, 1.9 व्हेन एवर देयर इज अ रेट पार्ट मल्टीप्लाई बाय एक्चुअल क्वांटिटी, दिस प्लस दिस इक्वल टू 1,80,000 लेबर वेरिएबल ओवरहेड ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन, राइट। या 50A खुद से ट्राई करो। हाँ फ्रेंड्स, फॉर 10 kg आउटपुट के लिए इनपुट इज रिक्वायर्ड 12 kg। अगर हम लोग ए प्लस बी, ये हमारा इनपुट है, तो हमें आउटपुट मिलेगा बराबर ए प्लस बी 8 + 4 kg 12 kg, आउटपुट 10 kg। व्हाट योर एक्चुअल आउटपुट इज बोलो, 1000 कितना लगेगा, 1000 इंटू 12 by 10, 1200 राइट है, एंड दिस शुड बी इन द रेशियो ऑफ ए एंड बी, 800 kg एंड 400 kg। बोलो, मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन, व्हाट इज माय एक्चुअल प्रोडक्शन इज 1000 kg। टू टाइप्स ऑफ मटेरियल ए एंड बी, 800 kg, 400 kg, 1200 kg। $750, $500.
सेवन एंड फाइव, एट एंड फोर, मटेरियल कॉस्ट वेरियंस, क्या कॉस्ट था? 8,7750, सिक्स एंड फोर, या सिक्स एंड फोर, 4,800, 6,400, दिस वन इज राइट, वन 3,50 एडवर्स, मटेरियल यूसेज वेरियंस, मटेरियल रेट वेरियंस, एट हंड्रेड, सेवन फिफ्टी, फोर हंड्रेड, सिक्स एंड फोर, मटेरियल सब यूसेज वेरियंस, मटेरियल मिक्स वेरियंस, मटेरियल यील्ड वेरियंस, इनपुट आउटपुट, इनपुट 1200, आउटपुट 1000, 1250, 1041.66, एक्चुअल आउटपुट 1000, 6400 डिवाइडेड बाई 1000,
266.67 एडवर्स, एडवर्स, राइट है। ए बी 800, 1200, 1250, 833.33, 750 इंटू 6 500 फेवरेबल, 400 1200 333.33 एडवर्स, 50 ए कोठारी, 50 ए चेक द आंसर प्रॉपर, 51 इनपुट इज 100, लॉस इज 10, आउटपुट इज 90,
इनपुट 100, लॉसेस 10, आउटपुट 90। राउंड ऑफ नहीं करना, जैसे दे रखा वैसे ही सॉल्व करो, राइट। आउटपुट इज 182। ए बी इन द रेशियो 40:60, 80.88, मटेरियल लेबर वेरिएबल ओवरहेड ऑलवेज बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन, राइट। मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस खुद से ट्राई करो एंड चेक द आंसर, राइट।
खुद से ट्राई करो एंड चेक द आंसर राइट। मटेरियल ये 202.22 से 182 तो 200 से राइट है। या फ्रेंड्स बोलो। तो मैक्स टू मैक्स मटेरियल में दे कैन आस्क दिस मच कॉस्ट यूसेज रेट सब यूसेज यील्ड और मिक्स सही आंसर ना फ्रेंड्स राइट। नेक्स्ट आप लिखिए एनालिसिस ऑफ लेबर वेरियंस इज ऑल्सो बेस्ड ऑन एनालिसिस ऑफ लेबर वेरियंस इज ऑल्सो बेस्ड ऑन एक्चुअल प्रोडक्शन सही है सुनो राइट। जस्ट रेफर क्वेश्चन नंबर 12 पेज नंबर 12.82 क्वेश्चन नंबर 12 क्वेश्चन नंबर 12 पेज नंबर 12.82 पहले पार्ट ए देखो आप ना फ्रेंड्स। To produce 100 units of a product, three type of workers are required as per the following standard. 180 skilled worker, 120 semi-skilled and 300 unskilled. Uska rate kya rahega? 5, 3 and 2. Part A. During September 2005, following were the details of labor hours recorded for the output of 1,600. What is your actual output? 600. Bana sakte standard hours for actual production. Standard hours
फॉर एक्चुअल प्रोडक्शन, स्टैंडर्ड आवर्स फॉर एक्चुअल प्रोडक्शन, राइट। कौन कौन से वर्कर्स हैं अपने पास? स्किल्ड, सेमी स्किल्ड एंड अनस्किल्ड। 180 फॉर 100, 180 आवर्स फॉर 100, 120 आवर्स फॉर 100, 300 आवर्स फॉर 100 इंटू 1600, 1600 1600 2880 आवर्स वन नाइन टू जीरो आवर्स 4800 आवर्स। हंड्रेड यूनिट्स को बनाने में 180 आवर्स, 120 आवर्स, 300 आवर्स। माय एक्चुअल प्रोडक्शन इज 1600, राइट। स्टेप नंबर वन, लेबर वेरियंस। स्टैंडर्ड, एक्चुअल, आर्स, रेट, अमाउंट, आर्स, रेट, अमाउंट, स्किल्ड, सेमी स्किल, अनस्किल्ड, 2880, 1920, 4800। थ्री थाउजेंड, टू थाउजेंड, फाइव थाउजेंड। फाइव पॉइंट टू, टू पॉइंट फाइव, वन पॉइंट एट, रेट 532, एग्जैक्टली सेम, सेल्स, मार्जिन, मटेरियल, लेबर, एग्जैक्टली सेम। स्टेप नंबर टू, ये क्लियर हुआ कि नहीं फ्रेंड्स, बोलो। ऑलराइट, लेबर कॉस्ट वेरियंस,
29,760, 29,600, 160 फेवरेबल। लेबर एफिशिएंसी वेरिएंस, लेबर रेट वेरिएंस, स्केल्ड, सेमी स्केल, अनस्केल्ड। 2880, 1920, 4800, 3000, 2000, 5000, 5300, 532, 532, 5.2, 2.5, 3000, 2000, 5000, लेबर सब एफिशिएंसी वेरिएंस, लेबर मिक्स वेरिएंस, नाइन सिक्स डबल जीरो 10,000, सेम पैटर्न ना, लेबर सब एफिशिएंसी, लेबर एफिशिएंसी, लेबर रेट, एफिशिएंसी डिवाइड इन टू सब एफिशिएंसी एंड मिक्स, या फिर इसको गैंग भी बोलते, लेबर गैंग वेरिएंस, सेम कैलकुलेशन इज लाइक सेम ओनली ना। 29,760, 9,600, 1240 एडवर्स, लेबर यील्ड वेरिएंस, आर्स आउटपुट, आर्स 9600, आउटपुट 1600, एक्चुअल प्रोडक्शन इज 1600 यूनिट्स ना फ्रेंड, तो 10,000 से 1666.6666, 1600, 29,760, 1240 एडवर्स, या स्केल, सेमी स्केल, अनस्केल, 2880 डिवाइडेड बाय 9600 इनटू 10,000, 1920, 9600, 10,000, 4800,
4800-9600 लेबर मिक्स और लेबर गैंग, दिस इज सब एफिशिएंसी एंड दिस इज यील्ड। या वन इज ए सब एफिशिएंसी, दिस इज इन टर्म्स ऑफ आर्स एंड यील्ड इन टर्म्स ऑफ आउटपुट यूनिट्स। बोलो, लेबर कॉस्ट डिवाइड इन टू एफिशिएंसी रेट, सब एफिशिएंसी, मिक्स एंड यील्ड। ओके, सेकंड पार्ट एकदम इजी है, स्टैंडर्ड तो सेम रहेगा। सही है, सुनो पार्ट बी, पार्ट बी देखो जरा, पार्ट बी टेबल बना देता हूँ, होमवर्क में कर लेना। पार्ट बी खाली आपका क्या हो जाएगा, एक्चुअल आर्स चेंज हो जाएगा, 2800, 1900, 1500, 5.2, 2.5, 1.8। स्टैंडर्ड आर्स तो सेम ही रहेंगे बिकॉज द एक्चुअल प्रोडक्शन इज सेम। बोलो, स्टैंडर्ड आर सेम रहेंगे बिकॉज द एक्चुअल प्रोडक्शन इज सेम।
बोलो यस और नो, राइट है? तो हो जाएगा ना, एंड देन ईच ब्रांच आपका टैली होना चाहिए, तो यू कैन वेरीफाई द आंसर, राइट? बोलो यस और नो फ्रेंड्स। तो ये आपका हो गया कंप्लीट, सेल्स, मार्जिन, मटेरियल, लेबर का एक पार्ट। नेक्स्ट सेशन में अपन डिस्कस करेंगे एप्लीकेशन ऑफ एबनॉर्मल आइडियल टाइम इन लेबर एंड वेरिएबल ओवरहेड। ओके, थैंक यू।